दुनिया सिजनो मोमिन, हदीस है कि दुनिया मोमिन के लिए कैद खाना है। खूब ला युतलब राहत, तुम इस दुनिया के अंदर राहत मत मांगो, क्योंकि इस दुनिया में तुम जन्नत मांग रहे हो ही नहीं सकता दुनिया में जन्नत आपको मिल जाए। हो सकता है कि दुनिया में आपको जो है वो सारी आपकी परेशानियां दूर हो जाए, मुमकिन नहीं है। ये जो हम मांग रहे हैं ये मुमकिन नहीं है। राहत आखिरत के अंदर है। बल तो सिरुल हयात दुनिया वल आखिरत खैर आपका।